नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त मोनू कंबोज सिरसा हरियाणा से आज फिर से आप लोगों के लिए एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जैसे आप लोग पुरानी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, ये वीडियो भी आप लोगों को पसंद आएगी। आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलते हैं हम वीडियो में। आज मेरे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियोकॉन का एक LCD मॉडल आया हुआ है जो कि 32 इंच का LCD टीवी है, जिसका मॉडल नंबर LCD TVVAF 32HIBM के ये एक वीडियोकॉन का LCD मॉडल है। काफ़ी ओल्ड मॉडल है ये। तो इसमें एक जो साउंड का प्रॉब्लम है और मैं इसमें सारी डिटेल आप लोगों को दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर ये वाला जो है सप्लाई, यहाँ पे देख सकते हैं सप्लाई लगा हुआ है इसके अंदर, और इसका ये मेन बोर्ड है जिसमें आप देख सकते हैं ये इसका मेन IC है। यहाँ पे ट्यूनर है, ये ऑडियो वीडियो सॉकेट यहाँ पे लगे हुए हैं। सारा जो स्ट्रक्चर है इस तरीके से, और इधर इसका इन्वर्टर यहाँ पे है। LCD मॉडल है ये, और इसमें जो प्रॉब्लम है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे ऑन करके दिखाता हूँ इसको। अभी हमारा जो टीवी है वो ऑन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा टीवी जो है वो ऑन है, और इसमें प्रॉब्लम साउंड का प्रॉब्लम है। आप सुन सकते हैं। अभी मैं आप लोगों को सुनाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है। फेसबुक यूट्यूब पर आएगी, देख सकते हैं दोस्तों, ना वो आवाज़ है कहीं बिल्कुल फटी आवाज़ इसके अंदर आ रही है। 23 तारीख से 29 तारीख अगर इसमें हम सिग्नल नहीं लगाते हैं तब भी इसमें जो आवाज़ है इस तरीके का कर का आवाज़ जो है सुनाई देता रहता है। 29 तारीख तक तो इसको किस तरीके से हम सोलो डिटेल आप लोगों को यहाँ पे मैं आप देने वाला। यहाँ पे इसका ये वाला फ़िल्टर जो है किसी ने पहले चेंज करके देखा हुआ है। हो सकता है ये फ़िल्टर जो है पहले ख़राब हो या फूल गया हो, तो इस तरीके से ये फ़िल्टर किसी ने पहले चेंज किया हुआ है। तो इस तरीके का जब प्रॉब्लम आता है तो हम जो टेक्नीशियन लोग हैं बहुत परेशानी से गुजरते हैं, क्योंकि कई बार हम IC चेंज करते हैं और चीज़ें जो लगी हुई हैं उस पर हम लोग बहुत सारी यहाँ पे माथापेची करते हैं। लेकिन इसमें एक छोटा सा ट्रिक है जो कि काम कर जाता है, जिससे आप इसकी आवाज़ को अच्छे से ओके कर सकते हैं। तो वो मैं सारी डिटेल यहाँ पे आप लोगों को दूंगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे क्लियरली इस बोर्ड को देख सकते हैं, यहाँ पे ये साउंड का पोर्शन है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 ये छोटे छोटे जो कैपेसिटर लगे हुए हैं। ये वाले जो कैपेसिटर 2 हैं ये 3.3 वोल्ट की सप्लाई के ऊपर लगे हुए हैं। या तो आप इनको रिप्लेस कर दीजिए तो आपका जो साउंड का प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाता है। और या फिर यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये वाला जो कैपेसिटर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कैपेसिटर की जगह बनी हुई है यहाँ पे फ़िल्टर की, तो यहाँ पे भी ये इसी लाइन पे ही लगा हुआ कैपेसिटर की जगह है जो खाली है। आप यहाँ पे अलग से कैपेसिटर लगा के भी इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो, जैसा कि मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे आप इसकी जो आवाज़ है वो सुन सकते हैं, और जैसे ही मैं इसमें कैपेसिटर लगाऊंगा तो आप ध्यान दीजिएगा आवाज़ में। नहाने, राजेश जी पांडे, शरद जी जाधव, अशोक जी सकपाल, अब देखिए आप आवाज़ कितनी क्लियर है इसमें। वेंगड़े, वर्षा जी येवले, और जैसे ही मैं इस कैपेसिटर को यहाँ से हटाऊंगा, यहाँ पे देखिए, आरतिका आनंद, हम और सभी यहाँ पे मिलकर कैपेसिटर को लगाते ही यहाँ पे देखिए दोस्तों आवाज़। सोनल किन्नर समाज भी हमारे बीच पे पधारे हैं। आरती में पधारे, सम्मिलित पूज्य गुरुदेव का आशीर्वाद ग्रहण करें। इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। ये फ़िल्टर जो है या ये वाले जो कैपेसिटर है इनको आप चेंज कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे एक अलग से आप 4763 वोल्टेज का या 47 MFD 100 वोल्ट का आप यहाँ पे कैपेसिटर ऐड करके, या 25 वोल्ट तक का कैपेसिटर ऐड करके आप यहाँ पे लगा सकते हैं। 3.3 वोल्ट की ये सप्लाई है, और उससे आपका जो ये आवाज़ का प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाता है। कैसे मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकली इसमें करके दिखाया है। फिर से मैं आप लोगों को बोर्ड दिखा देता हूँ। इसका जो बोर्ड है, ये वाला जो बोर्ड है, इसमें ये कॉमन समस्या आती है इस सेट में। ये वाला जो LCD मॉडल है इसमें कॉमन समस्या है
ये वाले जो कैपेसिटर रहते हैं आप इनको चेंज करके या यहाँ पे अलग से ऐड करके कैपेसिटर इसका जो प्रॉब्लम है वो सोल्व कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।